मुसलमानों, नमाज पढ़ लिया करो। क्या पता फजर के बाद ज़ोहर का मौका मिले या ना मिले, ज़ोहर के बाद असर का मौका मिले या ना मिले, असर के बाद मगरिब का मौका मिले ना मिले, मगरिब के बाद इशा का मौका मिले ना मिले। इरादा कर लो, कोई नमाज नहीं छूटेगी इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। इंशाल्लाह।